आपने देखी इसमें कितनी ख़राब आवाज़ आ रही है इंजन से, ऐसे खड़ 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 की आवाज़ आ रही है जैसे कि इंजन फटने वाला हो। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है, इसमें प्रॉब्लम सिर्फ टाइमिंग चेन की है, जो कि मैं अभी निकाल रहा हूँ बाहर, आप लोग देखिएगा। टाइमिंग चेन इसकी बहुत लूज़ है, तो इसको पूरी चेन आवाज़ करती है, उसको ज़रूर डलवा लें, वरना इससे नुकसान बहुत बड़ा हो सकता है। क्योंकि अगर टाइमिंग अगर आउट हो जाती है हमारी, तो हेड के बाल जो है कि टेढ़े हो जाएंगे, और भी प्रॉब्लम हो जाती है कि अगर टाइमिंग आउट हो गई तो बाल अगर ठोकर पे आ गया तो बाल टूट जाएगा, सिस्टम मेरा बेकार हो सकता है, तो बहुत सी प्रॉब्लमें आ सकती हैं। जिसकी टाइमिंग चेन कटी हुई है प्लीज़ वो उसकी जो है टाइमिंग चेन नहीं डलवाएं। इससे हमारा क्या है कि इंजन का साउंड भी अच्छा रहता है और गाड़ी चलाने में अच्छी लगती है और नुकसान होने से बचते हैं हम लोग। तो अभी इसकी हम नई चेन डाल के फिर आपको इसका साउंड सुनाएंगे कि यहाँ कैसी आवाज़ आ रही है। मैंने इसमें न्यू चेन डाली हुई है। आप लोग, ये मेरे चोट भी लग गई है भाई, कोई बात नहीं, ये होता रहता है काम में। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और इसका साउंड जो है एकदम नई जैसा होगा। अभी आपको मैं स्टार्ट करके दिखा रहा हूँ।